दोस्तों, अगर हमारी कार का साइड मिनी इंडिकेटर अपनी जगह से हट जाए तो हम उसे पॉलीफिक्स जेल ग्लू और पॉलीफिक्स स्प्रे एक्टिवेटर की मदद से बड़ी ही आसानी और मजबूती के साथ फिर से कैसे चिपका देते हैं, आइए देखते हैं इस वीडियो में। दोस्तों, मैजिकल वर्ल्ड ऑफ पॉलीफिक्स में आपका स्वागत है। हम लाए हैं आपके लिए पॉलीफिक्स जेल ग्लू और पॉलीफिक्स स्प्रे एक्टिवेटर की मजबूत जोड़ी। दोस्तों, कार के साइड मिनी इंडिकेटर को फिर से कार में लगाने के लिए सबसे पहले हम कार की उस जगह को कपड़े से साफ करते हैं जिस जगह पर एक्टिवेटर लगाना है। इंडिकेटर को भी कपड़े से साफ कर लेते हैं ताकि इन पर धूल मिट्टी ना रहे। अब हम कार के साइड मिनी इंडिकेटर पर चारों तरफ पॉलीफिक्स जेल ग्लू अच्छी तरह से लगाते हैं। फिर कार में जहां इसे चिपकाना है वहां पॉलीफिक्स स्प्रे एक्टिवेटर से स्प्रे कर देते हैं और अब मिनी इंडिकेटर को उसकी जगह पर लगा देते हैं, जो तुरंत अपनी जगह पर पॉलीफिक्स जेल ग्लू और पॉलीफिक्स स्प्रे एक्टिवेटर की मदद से मजबूती के साथ ऐसे चिपक जाता है जैसे कि कभी टूटा ही नहीं था। ये देखिए, अब इसे छुड़ाना आसान नहीं है। खास बात यह है कि पॉलीफिक्स जेल ग्लू और पॉलीफिक्स स्प्रे एक्टिवेटर मिलकर बहुत जल्दी अपनी पकड़ बना लेते हैं, जिससे आपका समय बचता है और मजबूती भी पूरी मिलती है। ये काम आप खुद भी बड़ी ही आसानी के साथ कर सकते हैं। तो है ना दोस्तों, पॉलीफिक्स जेल ग्लू और पॉलीफिक्स स्प्रे एक्टिवेटर कमाल की चीज। पॉलीफिक्स जेल ग्लू और पॉलीफिक्स स्प्रे एक्टिवेटर लेने के लिए यहाँ संपर्क करें। हमारे मोबाइल नंबर हैं 9212430840 और 9212430841। हमारी वेबसाइट्स हैं www.bensonpolymers.in और www.polyfix.in।